Hello friends, welcome to AC Speaking. In this video, we are going to discuss 10 vocabs which are related to nature. So without much ado, let's start the video. First one, we have mud. Mud मतलब कीचड़. Star. Star मतलब तारा या सितारा. Planet. Planet मतलब ग्रह. Volcano. Volcano मतलब ज्वालामुखी. Lake. Lake मतलब झील. Earthquake. Earthquake मतलब भूकंप. Cloud. Cloud मतलब बादल. Moon. Moon मतलब चंद्रमा या चांद. Sun. Sun मतलब सूरज या सूर्य. Nature. Nature मतलब प्रकृति. Earth. Earth मतलब धरती या पृथ्वी. तो ये थे आज के हमारे 10 वर्ड्स रिलेटेड विद नेचर. अगर आपकी नॉलेज में कुछ नया ऐड हुआ देन प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल. वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन कीप एसिंग यू स्पीकिंग. थैंक यू सो मच.